अगर आपको सर्दी खांसी हुई है तो एक बार ये ज़रूर आजमाइए, एक बार ट्राई करके देखिए, आपको बहुत फ़ायदा होगा। अब एक बार अगर यूज कर लेंगे ना, इसे बार बार यूज करेंगे, कभी दवा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये थोड़ा सा नारियल का टुकड़ा, सूखा नारियल, और ये खजूर, ये 4-5 बादाम के टुकड़े, और सौंठ, और थोड़ा सा काली मिर्च। इन सबको अच्छे से पीस लेंगे थोड़ा सा पानी डाल के। ये देखिए ऐसा पेस्ट बना लेंगे। इसका पेस्ट बनाने के बाद में हम कढ़ाई गरम हो गया है और इसमें डालेंगे 1 चम्मच घी। घी गरम होने के बाद में हम इसको पेस्ट को इसमें डाल देंगे और इसको ना धीरे धीरे पकाएंगे। और इसमें डालेंगे हल्दी। हल्दी इसमें डालना बहुत ज़रूरी है। इसको ऐसे पका लेंगे। इसको अच्छे से भून लेना चाहिए पूरा। इसको बिल्कुल धीमी आंच पे पकाइएगा। देखिए पक गया है। अब इसमें डालेंगे दूध। अब दूध डाल के इसको हम अच्छे से पकाएंगे। ये डालेंगे थोड़ा सा मिश्री और इसको धीमी आंच पे पकने देंगे। 2-3 मिनट तक पकने देंगे इसको। देखिए अब ये पक चुका है और इसको लीजिए, तैयार है। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद में आप छोटे बड़े बूढ़े कोई भी इसको पी सकते हैं। रात के टाइम में पीने पे ज़्यादा फ़ायदा करता है। सुबह और शाम 2 टाइम ज़रूर पीजिए, पी के देखिए, आप दवा लेना भूल जाएंगे। थोड़ा सा भी सर्दी खांसी होता है तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं। पहले ये ट्राई करिए, फिर जाइए डॉक्टर के पास। मैं मना नहीं कर रही हूँ कि आप डॉक्टर के पास मत जाइए। थैंक यू। अच्छा लगेगा तो कमेंट ज़रूर करिएगा।